मेरा मास्क कर दे देना पड़ेगा ही ना। और मुझे पास नहीं दो, तुम ऐसा बात करो ये कि मैं आपको पैसे दे रही हूँ, ये मेरा भी है और मॉडल पास होने के लिए वो सारी चीज़ क्लियर करे तब भी पैसे दे। सारे पे तो बात कर ले, ढंग से समझ लेना। मेरा एनपी मेरा मॉडल निकल जाएगा ना, सब चीज़ बात करने के बाद ये आप बोले मॉडल देना पेमेंट को, ठीक है। ये तो मैं देने के बावजूद अगर बोले ना फॉर्मेलिटी निकालनी कि तुम मॉडल में बैठ जाना, अपने बता देगी जस्ट लिख के बोल देगा तो उंगली आ रहा है, कैसा वीडियो रिकॉर्डर है यार, बढ़िया काम नहीं करता है। हाँ एकदम कल मैं आता हूँ कॉलेज कर चलूँगा, सामने बात कर लूँगा। ठीक है तो और किस काम में आएगा दूसरा पकड़िए ना जी। हाँ ऐसा वीडियो तुम बात बढ़िया लिखा गया।